मॉर्निंग स्टूडेंट्स, टुडे वी विल कंटिन्यू द रिवीजन वर्क ऑफ चैप्टर 21 सर्कल्स ट्रायंगल्स एंड क्वाड्रिलेटरल. वी विल डिस्कस अबाउट क्वाड्रिलेटरल्स. लुक एट द फॉलोइंग फिगर्स. What is common in them? They all have four sides. They are called quadrilaterals. A simple closed figure bounded by four line segments, that is called a quadrilateral. Again, I repeat, a quadrilateral is a simple closed figure bounded by all four line segments, that is called a quadrilateral. It is named as the four capital letters, that is A, B, C, D. It has four vertices, that is A, B, C and D. This is vertices. Now four sides. Sides are AB, BC, CD and DA. These are the four sides. Now four angles, that is angle A, angle B, angle C and angle D. These are all about the quadrilaterals. Quadrilateral has four vertices, four sides and four angles. Now types of quadrilateral. That is quadrilateral, it divided into three parts, that is parallelogram, trapezium, kite. Parallelogram divides into two, that is rectangle and rhombus. And rectangle and rhombus divided into a square. This is the types of quadrilateral. Let us learn about each type of quadrilateral. Now we will discuss about parallelogram. Parallelogram, both pairs of opposite sides are parallel and equal to each other. Also, both pairs of opposite angles are equal to each other. Both pairs of opposite sides means you see this figure, this side is opposite to this side. This side is opposite to this side. Means AB is parallel to DC and AD is equals to DC. Then AD is parallel to BC and AD is equals to BC. Means iske samne wali. कौन सी साइड हुई? ये वाली. इसके सामने वाली साइड कौन सी हुई? ये वाली. इसके अपोजिट में ये वाली मींस इसके सामने. तो बोथ पेयर्स ऑफ अपोजिट साइड्स आर पैरेलल एंड इक्वल टू ईच अदर. इसके ये जो अपोजिट साइड्स हैं ये पैरेलल हैं और इक्वल हैं. एंड आल्सो बोथ पेयर ऑफ अपोजिट एंगल्स आर इक्वल टू ईच अदर. वी कैन से एंगल ए is equals to angle C and angle D is equals to angle B. Means this angle is equals to this angle and this angle is equals to this angle. This angle ke opposite mein ye wala angle hai aur is angle ke opposite mein ye wala angle hai. Ye wale angle ke equal ye wale ho gaye aur is angle ke equal ye wale angle equal hoga.
मीन्स इसके अपोजिट में ये वाला एंगल है, इसके अपोजिट में ये वाला एंगल है, इसके अपोजिट में ये साइड है, इसके अपोजिट में ये साइड है, तो ये पैरेलल और इक्वल दोनों ही होंगे। दिस इज द डेफिनेशन ऑफ अ पैरेललोग्राम। द नेक्स्ट इज रेक्टेंगल। इट इज अ पैरेललोग्राम इन विच ईच एंगल मेजर्स 90 डिग्री। इन अ रेक्टेंगल, दिस इज द फिगर ऑफ अ रेक्टेंगल। इन दिस अपोजिट साइड्स आर इक्वल। अपोजिट मीन्स आमने सामने वाली साइड इक्वल होती है और हर एंगल इसका 90 डिग्री का होगा। यहाँ पे इन अ रेक्टेंगल ए बी सी डी, वी से ए बी इज पैरेलल टू डी सी एंड ए बी इज इक्वल टू डी सी, एंड देन वी कैन से ए डी इज पैरेलल टू बी सी एंड ए डी इज इक्वल टू बी सी, देन एंगल ए इज इक्वल टू एंगल बी इज इक्वल टू एंगल सी इज इक्वल टू एंगल डी इज इक्वल टू 90 डिग्री। इसमें अभी पैरेललोग्राम में आपने क्या देखा था, पैरेललोग्राम में भी यही प्रॉपर्टी सारी होल्ड कर रही थी जो रेक्टेंगल की थी, बस वहां पे आमने सामने वाले एंगल्स इक्वल थे, अपोजिट एंगल्स इक्वल है, और यहाँ पे ऑल एंगल्स आर इक्वल टू 90 डिग्री। दैट इज द डिफरेंस। एंड वी कैन सी एवरी रेक्टेंगल इज अ पैरेललोग्राम। द नेक्स्ट इज रॉम्बस। It is a parallelogram in which all sides are equal in length. This is the figure of a rhombus. In this figure, all sides are equal in length. In sabhi ki length, sari sides ki equal hai. We can say ABCD is a rhombus in which AB is parallel to BC and AB is parallel to DC. And AB is equals to BC, is equals to CD, is equals to DA. And here the angle A is equals to angle C and angle B is equals to angle D. यहाँ पे आपने क्या देखा कि पैरेललोग्राम में हमारी ये साइड्स अपोजिट साइड्स पैरेलल थी और दोनों इक्वल थे। रॉम्बस में ऑल साइड्स आर इक्वल इन लेंथ, इसकी सारी साइड्स बराबर की हैं, और अपोजिट एंगल्स पैरेललोग्राम में भी यही हमने देखा था कि इनके अपोजिट एंगल्स इक्वल थे। रॉम्बस में भी सेम ये है, लेकिन डिफरेंस है यहाँ पे है कि इसकी सारी लेंथ इक्वल इन साइड्स, ऑल साइड्स आर इक्वल इन लेंथ है, जितनी भी साइड्स है इसकी लेंथ इक्वल है। पैरेललोग्राम में अपोजिट साइड्स ही इक्वल थी। दैट इज द डिफरेंस बिटवीन अ रॉम्बस एंड अ पैरेललोग्राम। हम पैरेललोग्राम से इसे कंपैरिजन करें तो इसमें सिर्फ यहाँ पे डिफरेंस है, बाकी सारी प्रॉपर्टीज इसकी सेम है। एंड वी कैन से एवरी रॉम्बस इज अ पैरेललोग्राम। Now, and square, it is a parallelogram in which all sides are equal and each angle measures 90 degree. Rectangle or square mein kya difference tha? Wahan opposite sides equal thi. Here, all sides are equal and each angle measures 90 degree. यहाँ पे सारे एंगल्स कितने डिग्री के हैं? 90 डिग्री के। अब रॉम्बस और स्क्वायर में क्या डिफरेंस है, प्लीज नोट डाउन दैट पॉइंट। इन रॉम्बस एंड स्क्वायर यू सी इन रॉम्बस ओनली अपोजिट एंगल्स आर इक्वल। रॉम्बस में अपोजिट एंगल ही इक्वल थे, जबकि स्क्वायर में ऑल एंगल्स आर इक्वल। नाउ यू सी that is AB is parallel to DC and AD is parallel to BC and we can see AB is equals to BC is equals to CD is equals to DA and angle A is equals to angle B is equals to angle C is equals to angle D is equals to 90 degree। यहाँ पे हर एंगल का मेजर कितने डिग्री का है, 90 डिग्री का है, और सारी साइड्स इक्वल है, जबकि रॉम्बस में हमने देखा था ऑल साइड्स आर इक्वल बट
अपोजिट एंगल्स आर इक्वल, उसके अपोजिट एंगल्स ही इक्वल थे रॉम्बस में. दैट इज द डिफरेंस बिटवीन अ रॉम्बस एंड अ स्क्वायर. नेक्स्ट इज ट्रेपीजियम. इट इज अ क्वाड्रिलेटरल इन विच वन पेयर ऑफ अपोजिट साइड्स पैरेलल. ट्रेपीजियम, दिस इज द फिगर ऑफ अ ट्रेपीजियम. ट्रेपीजियम में सिर्फ एक ही साइड पैरेलल होती है, दूसरी साइड इसकी नॉन पैरेलल होती है. दिस इज द सिंबल ऑफ पैरेलल. नाउ यू रिमेम्बर ओनली वन साइड इज पैरेलल, द अदर साइड इज नॉट पैरेलल. सो हियर द ट्रेपीजियम एबीसीडी इज अ ट्रेपीजियम इन विच एबी इज पैरेलल टू डीसी एंड एडी इज नॉट पैरेलल टू बीसी. मीन्स ये वाली साइड पैरेलल नहीं है इसकी, सिर्फ ये वाली साइड ही पैरेलल है. दैट्स व्हाई द डेफिनेशन ऑफ ट्रेपीजियम इज इट इज अ क्वाड्रिलेटरल इन विच वन पेयर ऑफ अपोजिट साइड इज पैरेलल. नेक्स्ट इज काइट. इट इज अ क्वाड्रिलेटरल इन विच टू पेयर्स ऑफ एडजेसेंट साइड्स आर इक्वल बट अपोजिट साइड्स आर अनइक्वल. इसमें ये बताया है कि जो दो पेयर हैं एडजेसेंट साइड्स के वो इक्वल हैं, लेकिन अपोजिट साइड्स इक्वल नहीं है काइट में. अब आप देखिए इसकी एडजेसेंट साइड मतलब ये दोनों जो इसके लाइन सेगमेंट इसका कॉमन वर्टेक्स होना चाहिए, दैट इज द एडजेसेंट साइड्स. जैसे ये दोनों एडजेसेंट साइड्स है, इसके कॉमन वर्टेक्स ये हो गया, इन दोनों का ये हो गया, तो ए बी इज इक्वल्स टू ए डी. दीज आर द एडजेसेंट साइड्स, दैट्स व्हाई वी सी ए बी इज इक्वल्स टू ए डी एंड सी बी इज इक्वल्स टू सी डी. ये भी एक एडजेसेंट साइड है. तो दिस साइड इज इक्वल्स टू दिस साइड एंड दिस साइड इज इक्वल्स टू दिस साइड. मीन्स एडजेसेंट साइड्स इक्वल है एंड वी कैन से ए बी इज नॉट इक्वल्स टू सी डी. मीन्स ये अपोजिट साइड हो गई इसकी, इसकी ये वाली अपोजिट साइड है तो ये इक्वल नहीं होगी. और इस साइड की अपोजिट साइड ये वाली होगी, ये भी इक्वल नहीं होगी. दैट इज सी बी इज नॉट इक्वल्स टू ए डी. इसकी अपोजिट साइड्स इक्वल नहीं होगी, ओनली द एडजेसेंट साइड्स आर इक्वल इन काइट. सो यू शुड रिमेंबर दिस दैट इन काइट ओनली द एडजेसेंट साइड्स आर इक्वल.